easy go. रुको जरा, सब्र करो। आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं आपको, आपका अगर MI का फ़ोन है कोई भी, उसके अंदर आपका जो है आवाज़ बहुत धीरे आ रही है, तो उसका सॉल्यूशन आज आप बताने वाले हैं। तो उसका सॉल्यूशन करने के लिए आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा और बस छोटे से काम है वो करना है। और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपनी सेटिंग्स में चले जाना है और यहाँ से आपको अपने साउंड्स एंड वाइब्रेशन में जाना है और यहाँ पे आपको चेक कर लेना है इसकी मेरी इसकी कम है, ये हमको पूरी चेक कर लेना है बिना कोई दिक्कत के और अच्छे से कर लेना है। और फिर भी आपकी आवाज़ अच्छी सही नहीं हुई है तो गाइस आपको ये यहाँ पर अपडेट्स आता है अबाउट फ़ोन में जाके देख सकते हैं। मेरा भी आया था थोड़े दिन पहले, फिर मेरी भी यही दिक्कत आई थी गाइस। तो ये आपको अपडेट कर लेना है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।